गंदी शर्ट पहनकर खड़ी ये बिल्ली है। कोई मालिक नहीं, कोई घर नहीं, फिर भी हर रोज मेहनत करती है। कभी होटल के बाहर बर्तन धोती है, कभी ट्रैफिक सिग्नल पर इंसानों के जूते साफ करती है। कोई कुछ पैसे फेंक देता है, कोई बस हंस कर चला जाता है। मोती कुछ नहीं कहती, बस मुस्कुरा देती है, शायद इसलिए कि उसे रोना आता ही नहीं। एक दिन भूख से बेहोश होकर गिर गई, पर किसी ने नहीं उठाया। बस एक छोटा बच्चा आया, रोटी दी और कहा, मोती मेरे साथ चलो। उस दिन मोती पहली बार इंसान से नहीं, इंसानियत से मिली। अगर इस कहानी ने आपका दिल छुआ तो सब्सक्राइब जरूर करना।